अच्छा, जब आप गढ़वाल होम्योपैथी में ट्रीटमेंट के लिए आए थे सर, आपको क्या दिक्कत थी सर? सर मुझे बहुत एलर्जी की दिक्कत थी। अच्छा, तो क्या होता था एलर्जी में? कब क्या दिक्कत आती थी आपको? एलर्जी में सर मुझे जैसे सुबह-सुबह उठता था तो छींकें आती थी अच्छा, ठीक है। और छाती में जैसे गड़-गड़ की मतलब आवाज़ सीटी जैसी आवाज़ भी आती थी, जैसे ठीक है। गड़-गड़ की आवाज़ भी जैसे मान लो हुँ। तो और हाँ, साँस लेने में साँस बहुत लेने दिक्कत में थी भी आपको, ये बताया था हाँ आपने। जी, खाँसी की भी परेशानी खाँसी आपने की बताई थी ना? अच्छा, तो कितनी ज़्यादा परेशानी थी सर? सर बहुत ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम थी मुझे। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हाँ थी। जी। तो इसके लिए आपने कहाँ से दवाइयाँ ली है? कितनी की दवाइयाँ खाई हैं सर आपने? वो टैबलेट भी लेता हूँ हाँ। और पंप की भी ज़रूरत पड़ती है इसमें। अच्छा, पंप हाँ की जी, भी ज़रूरत पड़ती है, पंप भी लेते हो। हाँ जी, पंप रूटीन में लेते हो या कभी-कभी लेते हो? एक बार। दिन में 1 बार हाँ जी, लेते दिन में 1 हो, बार। लेना ही पड़ता है हाँ जी, आपको। लेना पड़ता अच्छा, ये ज़्यादातर दिक्कत कब होती थी आपको? है। जब भी मौसम में बदलाव हो हाँ। तब ये प्रॉब्लम हो जाती है। अच्छा, जैसे मौसम में बारिश का बदलाव। मौसम हो या हुँ। मतलब मिट्टी उड़ती है तब भी ये प्रॉब्लम हो जाती है। अच्छा, ठीक है, धूल मिट्टी से और मौसम में बदलाव की वजह से दिक्कत हाँ थी जी, आपको। ठीक है। अच्छा, अभी कितने टाइम से गढ़वाल होम्योपैथी के पास यहाँ पे ट्रीटमेंट चल रहा है सर आपका? 2 महीने अच्छा, 2 महीने से चल रहा है ट्रीटमेंट। अच्छा, तो आपको कितने दिनों में हमारी दवाई का फ़र्क महसूस होना शुरू हो गया था? 5 से 7 दिन के बीच अच्छा, में 5 से मुझे 7 दिन। फ़र्क मतलब महसूस होने लग गया था। अच्छा, हाँ जी। तो अभी आप जब से हमारी दवाई चल रही है, तो आपको कितनी बार किसी पंप की या कोई दवाई की ज़रूरत पड़ी? नहीं सर, कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, ना टैबलेट की और ना पंप की। अच्छा, कोई ज़रूरत नहीं पड़ी। अभी आप पूरा ठीक महसूस कर रहे हैं? हाँ जी। अच्छा, तो आपने ये नोट किया कि जब से हमारा ट्रीटमेंट चला आपको किसी तरह का कोई दवाई का कोई साइड इफ़ेक्ट या आपको नहीं महसूस हुआ? सर, कोई नहीं। कोई साइड हाँ इफ़ेक्ट जी, महसूस नहीं हुआ। आप पूरा ठीक महसूस कर हाँ रहे हैं? जी। ठीक है सर, धन्यवाद।